9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? राम राम सभी को। दोस्तों उम्मीद है कि अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज हमारा वर्कआउट थोड़ा हट के अलग है। जो मतलब कि शोल्डर से परेशान है, कभी किसी का शोल्डर उठा नहीं पाते हैं, दर्द होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है, परेशान हो जाते हैं, डॉक्टर के पास जाने के बाद भी दवा लेते हैं, फिर उसके बाद थोड़ा से मतलब एक दिन 12 घंटे 24 घंटे के लिए रेस्ट, मतलब कि दर्द रिलीफ हो जाएगा, फिर वही वापस उसी पे रिटर्न आ जाता है, दर्द होने लग जाता है, परेशान हो जाते हैं। फिर वो सोचते हैं भाई कि करूँ क्या, ऐसा एकदम कतई थक गए हैं कि मतलब भाई क्या करूँ, क्या ऐसा चीज़ करूँ कि हमारा शोल्डर ठीक हो जाता। भाई उसी जगह आज मैंने लेके आया हूँ। ये देखो, अब ये सोच रहे होगे तो ये क्या है, तो भाई ये है थेराबैंड, रबड़ का है भाई। ये थेराबैंड आपका वो दर्द का भाई बिल्कुल जड़ से कतई खत्म कर देगा। तो आज इसी पे भाई बताने वाला हूँ कि ये क्या है, इसका क्या महत्व है, इसको कैसे करते हैं, इसका वर्कआउट कैसा होता है। तो भाई पूरा बताऊंगा इसका वर्कआउट, शोल्डर ऑल टू ऑल भाई वर्कआउट बताऊंगा, जिसका चाहे जिस प्रकार से इंजरी हो भाई, पूरा मैं गारंटी लेता हूँ कि मैं ठीक कर दूंगा। बस खाली ये थेराबैंड आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों पूरा थेराबैंड वर्कआउट आज करके दिखाएंगे। अगर लाइक कमेंट अच्छा भी दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना, बेल आइकन दबा दें ताकि ऐसे ऐसे वीडियो अपलोड करते रहें और हम मोटिवेट होते रहें। धन्यवाद। तो आइए दोस्तों, इसको स्टार्ट करने से पहले हम वार्म अप करेंगे, वार्म अप स्ट्रेचिंग, वार्म अप एक्सरसाइज करेंगे, फिर उसके बाद दोस्तों इसको स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले दोस्तों इसको यहाँ पर रखते हैं और इसको भाई बांधते हैं, फिर उसके बाद वर्कआउट भाई होगा। आज जब तक बांधेंगे नहीं तब तक वर्कआउट में मजा नहीं आएगा भाई। तो आइए हम पहले वार्म अप करते हैं, वार्म अप करने के बाद भाई मिलते हैं, फिर उसके बाद एक्सरसाइज पूरा करेंगे। तो पहले सबसे फर्स्ट काम है वार्म अप भाई। तो वार्म अप भी करते हैं, वही डेली का रूटीन है। पहले वार्म अप, एक्सरसाइज, स्ट्रेचिंग, फिर उसके बाद हार्ड वर्क, फिर कूल डाउन, फिर उसके बाद एक चक्कर भाई लगानी है हमने बिना मतलब कि जूते का, फिर जानी है वापस घर। नहीं तो भाई परेशान रहोगे, कभी काम नहीं है वर्कआउट का। तो आओ स्टार्ट करते हैं वार्म अप। राम राम। वार्म अप तो हो गया। वार्म अप पूरा एक्सरसाइज स्ट्रेचिंग करेंगे, उसके बाद भाई थायराबैंड वर्कआउट करेंगे। तो पहले वार्म अप स्ट्रेचिंग भाई अपर बॉडी को, भाई जैसे क्या है ना कि हमारा जो अपर बॉडी का वर्कआउट रहता है, तो अपर बॉडी को भाई मतलब कि वो स्किप नहीं होना चाहिए। और जब लोअर बॉडी का वर्कआउट रहे तो लोअर बॉडी की स्किप नहीं होना चाहिए। और जैसे मतलब अपर बॉडी कर रहे हो तो लोअर बॉडी थोड़ा कम भी करोगे चलेगा, लेकिन अपर बॉडी को पूरा भरपूर होना चाहिए। तो आज हम पूरा अपर बॉडी का पूरा प्रॉपर करेंगे। आ जाओ भाई।
भाई फिंगर को ना रोटेट करना है आउटसाइड इनसाइड ऐसे देखो, पहले यूँ हो जाएगा ऐसे ऐसे, क्योंकि पूरी मसल जो है ना यहाँ से ना अगर मसल हो रहा है सब काम करेगा। भाई स्लो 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 जाना, फिर आउट जाना स्लो स्लो। अब यहाँ से पूरे शोल्डर मूवमेंट होगा पूरा आउट है। अब इनसाइड पहले आउट है, शोल्डर की ब्रेक स्ट्रेचिंग वहाँ पर चाहिए। ये भाई एक इन आएगा तो एक आउट जाएगा देखो। इसमें भाई करना क्या है कि मूवमेंट नहीं आता, तो इसमें करना ये भाई, ये वाला हाथ अगर सीधा आएगा फेस तो सीधा रहेगा, फेस फेस यूँ टर्न नहीं होगा, फेस सीधा रहेगा। और ये जब हाथ यूँ आएगा तो बॉडी पूरी ना, ये जो हाथ है पीछे जाएगा ऐसे, ये इधर आएगा तो इधर जाएगा ऐसे स्विच करना। बॉडी मूवमेंट जो ना यहाँ से एक मिनट फिक्स होना चाहिए, पैर भी अच्छे से नहीं होगा, पैर और फेस दोनों भाई को सीधे होना चाहिए। ये देखो ये भाई, अब इसमें क्या करना भाई, शोल्डर का अप डाउन करना, रोटेट इन आउट। शोल्डर पर रोटेट करना मूवमेंट इन आउट साइड, अप डाउन आउट इन अप डाउन स्विच। भाई पंचिंग का प्रैक्टिस करते हो भाई, ये अपर बॉडी हो गया, अब लोअर इसकी हाइट नहीं आ रही भाई ना, इसकी हाइट छोटी लग रही है, वाला वर्कआउट कर लेना, ये जो हम कर रहे हैं पहले ये वाला, फिर उसके बाद इसमें क्या करना, हाथ को नीचे ले जाना चाहते हो पूरा सीधा रहेगा, फिर ऊपर जाते हो तो ये जो एडी है ना, एडी उठेगा देखना, ये पूरा स्ट्रेच करनी, जिसकी नस भी ब्लॉकेज है ना, नस या कमर की, घुटने की, शोल्डर की, रिस्ट की, भाई पूरे खुल भी जाएंगे, मैं गारंटी साथ भाई बताऊँ। देख लो पूरा स्ट्रेच हो रहा है, ये पंजा से लेकर पूरा हैंड तक भाई स्ट्रेच हो, देखना ये है भाई। अपना नेक्स्ट भाई माथा टेक चाहिए, भाई इसके बाद हमने 100 मीटर का कम से कम स्प्रिंट लगाना है 5, तब जाकर काफी खतरनाक होगा भाई, बॉडी पूरी हीट में होगी वर्कआउट के लिए। तो भाई अगर हमने स्प्रिंट नहीं लगाती क्योंकि स्पेस बहुत कम है, स्पेस कम है भाई, उसके लिए हमने एबीसी का 2-3 एक्सरसाइज करेंगे, वो भी ड्रिल के जैसा एकदम खतरनाक वाला।
तो भाई हमने करते भी हैं। तो आज तक भाई मैंने बताया नहीं था कि ये मतलब किस काम में आता है। भाई पूरा मतलब बॉडी को हिट करने के लिए, वर्कआउट के लिए तैयार करने के लिए होती है बॉडी। वर्कआउट है भाई। पहला क्या है कि यही है भाई, इसमें करना क्या है कि इसमें डबल जंप रहेगा। देखो जो ये नीचे है ना, 2 बार जंप रहेगा, फिर स्विच होगा, ये फिर इसका देखो ये स्विच होगा। आसान है, अगर समझना चाहो तो एकदम कति सरल है भाई। तो बताते हैं कौन कौन सा वर्कआउट रहती है। कति खतरनाक वाला हमने भाई, स्प्रिंट भाई बेस्ट है। नॉर्मल भाई ना, अगर ये थोड़ा सीखने में मतलब दिक्कत होगा, लेकिन स्प्रिंट तो यार मार खींच के भागो, कोई दिक्कत को नहीं यार। तो स्टार्ट करते हैं। 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 right 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब रहा भाई अपना वर्कआउट, जिसका हमें अब तक इंतजार था। अब तक भाई जिसका हम वेट कर रहे थे कि कौन सी वसी वर्कआउट है भाई। शोल्डर हमेशा खातिर भाई खत्म है, हमेशा खातिर इंजरी से भाई पूरा रिलीफ मिल जाएगा भाई। ये है अपना थेराबैंड। और पहला वर्कआउट क्या है कि वार्म अप करनी भाई, ये वाला भाई। ये मतलब कि वार्म अप मोबिलिटी भाई कतई खतरनाक भाई। स्ट्रेचिंग है पहले भाई, जितना जाओ है ना उतना ले जाओ। जैसे दूर से जाओ तो ये ले जाओ, फिर क्लोज करता है। ऐसा नहीं कि इकट्ठे क्लोज कर, डंडे भी पकड़ लो। जैसे ये नहीं है ना भाई, डंडे भी कोई जिसका शोल्डर में भाई बहुत दूर से यूँ जा रहा है ना, क्लोज नहीं जा रहा है ना, तो एक डंडे ले ले, इतना पकड़े और ले भी जाए। डेली डेली करो भाई, हो जाएगा। अपना पहला तो हो गया भाई मोबाइल, ये वाला। और दूसरा क्या करना भाई, ये वाला 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 10। पहला तो हो गया भाई, दूसरा हो गया। अभी तीसरा वाला भाई, नेक्स्ट बोलते जाओ भाई, काउंट करते जाओ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9। भाई पहला तो ये वाला था, दूसरा ये वाला और तीसरा ये वाला। और ये पहले भी किया था मैं स्ट्रेचिंग के लिए भाई। 4 हो गए। अभी क्या कि अब ये वाला करना है नीचे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 भाई 10 कर लेना। मैं तो भाई डबल करके कर रहा हूँ ना, ताकि हैवी वेट कर रहा हूँ। इसको सिंगल करना पहले, ये नहीं कि पूरी खतरनाक वाला पहले बार भी हो जाए, तो नहीं होगा भाई। सिंगल करना पहले, स्लो से बेसिक से स्टार्ट करना, हैवी वेट के चक्कर मत करो। अपना एक सेट लगाऊँ भाई, ये भी हो गया। अब रह गया भाई, इसको ऐसे दबा लेना भाई। इसको ऐसे दबाने के बाद जितना वेट चाहिए उतना ले लेना। पहले भाई ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5। अब दूसरा पहला तो भाई ये था ना, अब हाथ मतलब हैंड स्विच होगा, ऐसे होगा। देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 भाई कितनी जहर है भाई, खतरनाक है। तो इसमें भाई पोजीशन में बता दूँ कि इसको भाई दोनों पैर पकड़ लेनी ऐसे, फिर इसको भाई स्क्वाट पोजीशन में रहनी। ये बैठ के फिर ले जाओ भाई, ये पूरा भाई ये एंड मोमेंट तक ले जाओ खींच के। कितने लोग बोलते भाई हाफ ले जाओ, ये ले जाओ खींच के भाई, कोई दिक्कत नहीं। अगर ले जाना चाहते हो, हाफ करना चाहते हो तो भाई ये पहले यहाँ से ले जाओ। 1 2 3 यहाँ से ले जाओ, फिर यहाँ से ऊपर ले जाओ। 1 2 3 4 5 आप फुल ले जा सकते हो। 1 2 3 4 5 भाई कति चौड़ा हो जाओ शोल्डर ऐसे। तो ऐसे खतरनाक वर्कआउट बताऊँ भाई। पहले अपना ये हो गया 1 भाई, डबल ज़्यादा हो जाएगा। देखो भाई पहला जो था ये वाला था 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। पहला भाई ये हो गया। वो भाई अलग था, ये अलग है। जो हमने पैर वाइड करके और ले जाता था ना दोनों, वो अलग है और ये अलग है। पूरा ऐसे जाएगा भाई, पीछे तक जाएगा, देखना। 1 2 3 4 5 6 7 8 10। वो भाई कति खतरनाक शोल्डर भाई पंप। अब भाई पूरा जाएगा ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। भाई थेराबैंड ना ये वर्कआउट के लिए बहुत हार्ड है, तो लाइट वेट भी ले सकते हो भाई। अब भाई ये रह गया, पीछे की जाएगा ये। पहला ये, दूसरा, तीसरा, अभी जाएगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 भाई मैंने थोड़ा फास्ट किया क्योंकि हमें भाई बहुत आदत है, मतलब एक्सपीरियंस है। हम तो थोड़ा स्पीड करके बताने की कोशिश किया हूँ। आपको करना है भाई कति स्लो करना है, ये नहीं कि वर्कआउट कर रियल बनाने पूरा भाई, उसका कोई मतलब नहीं, आउट हो जाएगा। स्लो जाना, पूरा बेस्ट रहेगा भाई। भाई अपना नेक्स्ट वर्कआउट भाई एल्बो का, जैसे मान लो एल्बो पीछे दबा लो ऐसे ले जाओ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
पैर मेहनत इस हाथ से भाई ये करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 चेंज हो जाएगा भाई 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 भाई आज का ये रहा वर्कआउट। अगर वर्कआउट अच्छा लगा तो लाइक भाई, अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो पहले सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करना, ताकि कृष्णा यादव यूट्यूब ब्लॉग भाई ऐसे ऐसे वीडियो हम अपडेट आपको मतलब कि अपलोड करें तो जल्द से जल्द मिले भाई। धन्यवाद भाई, राम राम, और शंकर भगवान की जय हो भाई। कल मिलते हैं वर्कआउट में।